यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि ये जो पर्सन है उसको लंबे समय से कंटिन्यूअसली जो है वो कॉफिंग हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा जो है वो खांसी आ रही है। फिर खांसी ने जो है वो आपको परेशान कर दिया है, मतलब कि इतनी ज़्यादा एक्सेसिव कॉफिंग होती है कि आपको डेली जो रूटीन काम है वो करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। और काफ़ी ज़्यादा खांसी के कारण लगातार जो है वो जलन होती है सीने में। फिर बिना बलगम की ये जो खांसी हो रही है, मतलब कि जिसको हम सूखी खांसी कहते हैं या फिर ड्राई कफ कहते हैं। और इसके कारण क्या होता है कि जब आप बोलते हैं या फिर कुछ काम करते हैं तो उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है वो परेशानी होती है, स्पेशली जब किसी से बात कर रहे हैं, फ़ोन पे बात कर रहे हैं या फिर कहीं पे लेक्चर डिलीवर कर रहे हैं या फिर किसी के साथ बात कर रहे हैं तो भी आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो दिक्कत आ रही है। तो ये जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने वाली बहुत अच्छी मेडिसिन के बारे में सीखते हैं आज के ऑडियो लेक्चर में और जानेंगे उसके बारे में डिटेल में। तो ये सभी चैप्टर्स को हम कवर करेंगे आज के ऑडियो लेक्चर में और डिटेल में जानेंगे ये मेडिसिन के बारे में। तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि हम सीखने वाले हैं ग्रिलिंग टस एल के बारे में कि ये जो बहुत अच्छी मेडिसिन है कि जो सूखी खांसी का जो प्रॉब्लम होता है उसको सॉल्व करने के लिए हम उसको यूज़ कर सकते हैं। तो उसका हम क्लास देखें तो ऐसे क्लास के मेडिकेशन की जिसको हम एंटीटसिव मेडिकेशंस कहते हैं। एंटीटसिव्स यानी कि ऐसी दवाइयाँ कि जो कफ सप्रेसेंट्स के तौर पे काम करती है कि जब किसी को कफिंग होती है, काफ़ी ज़्यादा खांसी आ रही है, तो उसको कम करने के लिए, उसको रिड्यूस करने के लिए और उसको ठीक करने के लिए ये मेडिसिन जो है वो यूज़ की जाती है। तो ब्रांड नेम उसका हम देखें तो वो है ग्रिलिंग टस है और उसके अंदर जो डोजेस फॉर्म है वो सस्पेंशन टाइप का डोजेस फॉर्म है और स्पेशली ड्राई कफ के इलाज में इसको हम यूज़ करते। तो यहाँ पे मैं थोड़ा और आपको बेसिक समझा देता हूँ। तो एंटीटसिव जो वर्ड है उसका मतलब हम अच्छे से समझते हैं। टसिव मतलब कि कफिंग की जो प्रोसेस, जो खांसी आती है उसको हम टसिव कहते हैं। और एंटी मतलब कि उसको रोकने वाली दवाई। तो ग्रिलिंग टस के ब्रांड नेम में भी आप यहाँ पे देखो तो टस ऐसा एक प्रोनाउंसिएशन होती है। तो ये जो मेडिकेशन स्पेशली खांसी को रोकने के लिए यूज़ की जाती है, उसको ठीक करने के लिए जो वो यूज़ की जाती है। उसके सॉल्ट कंपोजिशन के बारे में अब अच्छे से समझते हैं। तो लिवोक्लोपेरास्टिन जो है उसके अंदर प्रेजेंट है और सिरप बेस में उसको बनाया गया है। फिर कलर जो हम देखें तो सनसेट येलो FCF IH कलर जो है वो उसके अंदर ऐड किया गया है। और फ्लेवर की हम बात करें तो मैंगो फ्लेवर के अंदर ये जो है वो कंटेंट अवेलेबल है। फिर मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो प्रिसाइज बायोफार्म पायराइट लिमिटेड उसके मैन्युफैक्चर है कि जो रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है लेबोरेटरीज ग्रिफिन प्राइवेट लिमिटेड का। तो इनकी हेड ऑफिस की हम बात करें तो वो मुंबई में है और लेबोरेटरीज ऑफ ग्रिफिन प्राइवेट लिमिटेड का जो ऑफिस है वो है कोलकाता में। तो यहाँ पे मैं वीडियो के बीच में आपको बताना चाहूँगा कि ऐसे ही आपको अच्छा लगता है बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना, उनके उपचार के बारे में सीखना, तब आप हमारी बुक को परचेस कर सकते हैं डिसीज एंड ट्रीटमेंट कि जिसके अंदर बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखने को मिलेगा, बीमारियों के बारे में सीखने को मिलेगा, वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में। आपको ये बुक जो है वो आप ले सकते हैं। तो ये बुक को परचेस करने के लिए आप हमें ये वाले नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो आगे जानते हैं इसके यूज के बारे में। तो स्पेशल जो ड्राई कफ और उसके रिलेटेड जो सिम्टम्स बनते हैं उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन को यूज़ किया जाता है। अब लेवल अच्छे से समझ लेते हैं तो ये सस्पेंशन के फॉर्म में अवेलेबल है। 100 ml की बॉटल में आपको ये मिल जाता है। यहाँ पे उसका सॉल्ट कंपोजिशन लिखा है लिवोक्लोपेरास्टिन पेंडिजोएट ओरल सस्पेंशन ग्लिरिंगटस एल उसका ब्रांड नेम होगा। यहाँ पे प्रोडक्ट की डिटेल दी गई है मैन्युफैक्चर वगैरह की। फिर कंपोजिशन यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो हमने आगे भी उसकी स्टडी की कि 5 ml के अंदर आपको कितना कंटेंट जो है वो मिल जाता है। फिर बॉटल का जो कलर हम देखें तो एम्बर कलर की बॉटल में ये सस्पेंशन आपको अवेलेबल है और ये सस्पेंशन टाइप का डोजेस फॉर्म है। मतलब कि आपको जानना जरूरी है कि उसके अंदर जो मेडिसिन होती है, वो जो ड्रग कंटेंट होता है, वो धीरे धीरे क्या होता है कि नीचे बॉटल का जो बॉटम का जो पार्ट होता है वहाँ पे सेटल हो सकता है। तो आपको क्या करना है कि जब भी इस टाइप के डोजेस फॉर्म को यूज़ करते हैं, सस्पेंशन को यूज़ करते हैं, तो उसका डोज लेने से पहले बॉटल को अच्छे से सेक करना है। मतलब कि
सेक वेल बिफोर यूज। तो अच्छे से ये बॉटल को सेक कर उसके बाद ही उसका जो डोज है वो लेना चाहिए। वर्किंग की बात करें तो ये जो मेडिसिन है वो काम कैसे करती है, तो जैसे हमने आगे उसका क्लास देखा कि एंटीटसिव है। तो एंटीटसिव्स का जो मेन मैकेनिज्म होता है वो ये होता है कि जो हमारे ब्रेन के अंदर जो कफ सेंटर्स होते हैं उनको वो ब्लॉक कर देती है, इनहिबिट कर देती है। जिसके कारण क्या होता है कि मान लो कि आपको ये लैरिंग्स का जो एरिया है, फेरिंग्स का एरिया है, ट्रैकिया का एरिया है, तो वहाँ पे कफिंग के रिफ्लेक्सेस फील होते हैं। तो वो रिफ्लेक्सेस जो हमारे ब्रेन तक पहुंचते हैं और ब्रेन को पता चलता है कि कफिंग की जो कंडीशन प्रोड्यूस हो रही है, तो वो ब्रेन को पता ही नहीं चलता, कफ के सेंटर ही ब्लॉक हो जाते हैं। जिसके कारण ये मेडिकेशन लेने के बाद जो कफिंग के जो रिफ्लेक्सेस प्रोड्यूस होते हैं, कफिंग की जो प्रोसेस तैयार होती है, मतलब कि आपको खांसी आती है, वो धीरे धीरे जो है वो बंद हो जाती है। तो स्पेशली सप्रेस कर देता है ब्रेन के अंदर रहे कफ सेंटर्स को, और साथों साथ मान लो कि जो सेंसरी न्यूरॉन प्रेजेंट है आपके ट्रैकिया, फेरिंग्स या फिर लैरिंग्स के आसपास, उनको भी ब्लॉक कर देती है, कि जिससे पूरा एक पाथवे ब्लॉक हो जाता है और खांसी का जो प्रॉब्लम है वो ये मेडिकेशन को लेने के बाद सॉल्व हो जाता है। अब सिंगल मैक्सिमम डोज हम देखें तो एक बार में कितना डोज आप ले सकते हैं, तो मैक्सिमम कोई पर्सन 5 ml जितना डोज एक बार में ले सकता है। इससे ज़्यादा डोज कभी भी ना ले, बिकॉज कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकती है जो हम वीडियो के अंदर आगे डिस्कस करते हैं। फिर डोज कैसे लेना है, ओरल ही लेना है उसको, और मैक्सिमम दिन में 3 बार जो है वो ये डोज कोई भी पर्सन जो है वो ले सकता है। पर ये हम एडल्ट डोज की बात कर रहे हैं। बच्चों में अगर आपको ये यूज़ करना है, तो जो बच्चों के डॉक्टर्स होते हैं, पीडियाट्रिक डॉक्टर्स होते हैं, उनकी एक बार जरूर से एडवाइस ले, उसके बाद ही बच्चों को ये मेडिकेशन देनी होती है। और सस्पेंशन है तो एग्जैक्ट डोज ही लेना है, कभी भी हाई डोज में यूज़ ना करें। अगर हाई डोज में एक्सीडेंटली ले लिया है और कुछ ऐसे सीरियस साइड इफेक्ट हो रही है, तो नज़दीकी हॉस्पिटल में जाके आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और उसके रिलेटेड तुरंत ही उपचार कराना जरूरी बनता है। तो इसीलिए खास ध्यान ये रखना है कि जब ये पर्सन कोई मेडिकेशन लेता है ये, तो हाई डोज में कभी भी यूज़ ना करें। जो हमने अभी डोज डिस्कस किया उतना ही डोज जो है वो लेना होता है। प्राइस की हम बात करें तो जब ये आप उसका बॉटल परचेस करते हैं 100 ml का, तो वो 142 रुपीज़ में पड़ता है, कि जो उसकी लेटेस्ट प्राइस है दिसंबर 2023 के अकॉर्डिंग टू। तो यहाँ पे मैं आपको फिर से एक रिमाइंडर देना चाहूँगा हमारी बुक के बारे में। तो ये बुक को आप ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। बुक को ऑर्डर करने के लिए आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। अब उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स समझ लीजिए। तो अगर आप नॉर्मल डोज में भी लेते हैं तो भी आपको ड्राइनेस जैसा फील होता है आपके माउथ के अंदर। तो मान लो कि कोई एक्सेसिव ले लेता है तो काफ़ी ज़्यादा ड्राइनेस फील हो सकती है आपके माउथ के अंदर। कई बार कुछ लोगों को नमनेस जैसा फील होता है, मतलब कि कोई सेंसेशंस ना हो, डिजीनेस जैसा फील कर सकते हैं। सिर दर्द काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, पाल्पिटेशंस मतलब कि जो हार्ट बीट है वो इरेगुलर हो सकते हैं, दिल की धड़कनें अनियमित जैसा फील करना, फेंटनेस यानी कि चक्कर आना, बेहोश हो जाना, गिर जाना, भूख कम हो जाना, नींद आ सकती है आपको ये लेने के बाद, फटीग यानी कि कमजोरी, और स्किन के ऊपर रैसेस बन सकते हैं। तो अगर मान लो कि कोई काफ़ी ज़्यादा ये ले लेता है तो आपको लंबे समय तक नींद आती रहेगी, और अगर आपको ड्राइव करना है, कोई मशीन वगैरह हैंडल करना है, या फिर कुछ भी ऐसे काम है कि जो आपको केयरफुली परफॉर्म करने हैं, वरना कुछ एक्सीडेंटली कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, तो दिक्कत आ सकती है। फिर भूख कम हो सकती है इसको लेने के बाद। तो जो एग्जैक्ट उसका जो डोज है वो ही लेना चाहिए। अगर ज़्यादा डोज ले लेते हैं तो ये साइड इफ़ेक्ट्स और ज़्यादा सीवियर हो सकती है आपकी बॉडी के अंदर। वार्निंग्स हम देखिए तो अगर डिप्रेशन का कोई पेशेंट है, हाइपरटेंशन मतलब कि जिनका ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहता है, हार्ट रिलेटेड पेशेंट है, सीजर्स यानी कि मिर्गी के दौरे पड़ते हैं जिनको, शुगर के जो पेशेंट है, डायबिटीज़ के, हाइपरथायरॉयडिज्म, और बच्चों जो के अंदर ये जो सस्पेंशन है उसको यूज़ नहीं करते। फिर ध्यान ये रखना है कि अगर आपको ड्राइविंग करना है, कोई ऐसे मशीन्स को हैंडल करना है, कोई मशीनरीज को आप ऑपरेट कर रहे हैं, तो ये मेडिकेशन को लेने से पहले आप जरूर से आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कंसल्ट करना जरूरी है, और उनकी एडवाइस के बाद ही ये मेडिकेशन को लें। फिर प्रेगनेंसी कैटेगरी की हम बात करें तो इसकी प्रेगनेंसी कैटेगरी सी है। तो सी में जो मेडिकेशंस होती है वो कभी भी
प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ नहीं करते। सेम ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान भी ये मेडिकेशंस को यूज़ नहीं किया जाता। पर ज़रूर से ध्यान रखें कि आपके गायनेकोलॉजिस्ट की एडवाइस ज़रूर से लें अगर आपको प्रेगनेंसी में खांसी हो रही है तो, और उनके सलाह के अकॉर्डिंग टू ही आप खांसी की दवाई ले सकते हैं। बट ये मेडिकेशन को कभी भी यूज़ ना करें बिकॉज ये प्रेगनेंसी कैटेगरी सी में है। डेवलपिंग बेबी के ऊपर रिस्क हो सकता है अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान इसको यूज़ करते हैं। ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस हम देखें तो यहाँ पे जो लिस्टेड जो मेडिकेशंस है उसके साथ ये ग्रिलिंगटस एल जो है वो ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस कर सकता है। तो ये जो दवाइयाँ और ग्रिलिंगटस एल उनका कॉम्बिनेशन आप कभी भी ना बनाएं, वरना साइड इफ़ेक्ट्स और ज़्यादा बढ़ सकती है या फिर मेडिसिन की इफ़ेक्ट ही आपको नहीं मिलेगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो ये वाला वीडियो भी अच्छा लगेगा कि यहाँ पे क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं कि वहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब करें। गुड लक एंड ऑल द बेस्ट।